हेलो गाइस, सबसे पहले आप सूरज की रोशनी देखो। शाम का टाइम है, कितना अच्छा मौसम है। अभी मैं जा रहा हूँ, एक वॉशिंग मशीन का कंप्लेन है। ये वर्लपूल का वॉशिंग मशीन है, ये पानी लेता है, पीछे से ड्रेन हो जाता है। तो हम इसका बैक कवर खोल के मशीन लेटा देते हैं पहले। तो सबसे पहले इसका वाल खोलते हैं। तो हमको इसमें मिलता है 2 का कॉइन। इसलिए बोलते हैं कपड़े हमेशा चेक करके डालना चाहिए मशीन में। फिर हम इसको अच्छे से साफ़ करके लगा देते हैं, फिर ये मशीन हो जाती है चालू। अब आ जाता हूँ ऑफ़िस। ये फ्रीज़र फ़ैन है, कुछ दिन पहले मैं ऑर्डर किया था। तो ये वर्लपूल का फ्रिज है। ये ऊपर कूलिंग होता है, नीचे नहीं होता है। ये देखो पूरा कश्मीर बना हुआ है। तो सबसे पहले इसको खोलता हूँ। फिर ये देखो, ये फ़ैन नहीं चल रहा है इसका। तो ये पुराना वाला निकाल के इसमें नया वाला बैठाता हूँ। फिर ये फ्रीज हो जाती है चालू। फिर इसको अच्छी तरह से पैक करके यहाँ से निकलता हूँ।